एक बड़ा तोता पटरी पर पपीते का पेड़ लगाता है और फिर उसे हर रोज पानी डालता है। पेड़ बड़ा हो जाता है। बहुत सारे पपीते लगते हैं। तोता पपीता खाता है। दिन तोता पपीता बेचने जंगल जाता है। तभी एक भयानक सांप आता है और पेड़ से लिपट जाता है और पेड़ को नीचे पटक देता है। जब तोता वापस आता है तो टूटे पेड़ को देखकर उदास हो जाता है। तभी पुलिस आकर सांप को पकड़ लेती है। तोता देखता है कि टूटे हुए पेड़ से एक नया पौधा उगाया है, लेकिन तोता रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।